أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين بہت شکریہ ڈپٹی اسپیکر صاحب آئین کی اور ہاؤس کی بات ہو رہی ہے تو میں کہنا چاہتی ہوں پھر اپنی تقریر کی طرف آتی ہوں کہ ٹبا ٹویا ایک برابر گڈیا بویا ایک برابر راتی اکھتے بدل برسے رویا چویا ایک برابر قسمیں سن کے نیندر اڑ گئی ستا مویا ایک برابر تے ماڑے گھر نو بوہا کدا ماڑے گھر نو بوہا کدا کھلا ڈویا ایک برابر یہ وہ ماڑا گھر ہے جناب اسپیکر جس کے کھلنے سے جس کے بند ہونے سے جس کے دروازوں سے جس کی دیواروں سے جس میں بیٹھے ہوئے ممبران سے اور ان کی باتوں سے آج وہ دور ہے کہ کہیں پہ کسی بات پہ کوئی فرق نہیں پڑتا بڑی اچھی بات کہی پرائم منسٹر صاحب نے اور بڑی اچھی ڈیبیٹ یہاں پہ ہاؤس میں شروع کی گئی لیکن جناب اسپیکر ہم عدلیہ کو اسٹیبلشمنٹ کو باقی اداروں کو الیکشن کمیشن سمیت جب تنقید کا نشانہ بناتے ہیں ہم پہلے یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ان کو سر کے اوپر چڑھ کے ناچنے کی اجازت بھی اسی پارلیمان نے دی ہے جب آج بھی جسی سوال کا جواب پوچھا جائے تو سب جب 18ویں ترمیم کی گئی تھی تو اس کی اچھائیاں اور برائیاں گنواتے ہیں تو جہاں پہ وہ فٹ ہوتی ہے وہاں پہ فٹ کر دیتے ہیں جہاں نہیں فٹ ہوتی تو کہتے ہیں 18ویں ترمیم کی وجہ سے ایسا ہے ہم جواب دینے سے قاصر ہیں تو جب 19ویں ترمیم کی گئی تھی اسی ایوان کے ذریعے وہ 19ویں ترمیم ہوئی تھی اور یہاں کی ساری جو بالا دستی ایوان کی اور اختیار اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر آپ نے دے دیا آپ کو تب خیال نہیں آیا کہ آپ کیا کر رہے ہیں یہی عدلیہ اگر آپ کے میں سب کی بات کر رہی ہوں جناب اسپیکر کہ جب کسی کے حق میں فیصلے ہوتے ہیں وقت کے تقاضوں کے حساب سے تو اس وقت وہ اچھی ہوتی ہے یہی اسٹیبلشمنٹ جب مداخلت کرتی ہے آپ کی اپنی ایما پہ تو آپ کو پسند آتی ہے یہی الیکشن کمیشن جب آپ کے من چاہے فیصلے کرتا ہے چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو کوئی بھی لیڈر ہو تو آپ کو پسند آتا ہے آپ کو نہیں پسند آتا تو وہ فیصلہ جو آپ کی منشا کے مطابق نہیں ہوتا حالات کے حساب سے جو آپ کو سیاسی فائدہ دے سکے یا آپ کو ذاتی فائدہ دے سکے اس پارلیمان نے اپنی بے توقیری اور بے حرمتی خود کروائی ہے اس پارلیمان نے اپنے اختیارات میں خود کمی کی ہے آج بھی اگر آئین کی حاکمیت ہے اگر اس کی بالا دستی ہے اسی کے تحت سارے قانون ہیں یہ معزز ایوان اسی کے تحت چل رہا ہے تو اسی آئین جس کو اب 50 سال ہونے کو آئے ہیں اس پارلیمان کا حق بنتا تھا ان کا فرض تھا کہ وہ جو آئین اتنی محنت سے بنا اس کی یہ رکھوالی کرتے اس کو بار بار یوں بے دردی سے اور اب تو خیر مثال ہی دینے کے لیے نہیں ملتی جتنی بے دردی سے آئین کو کچلا گیا ہے جو آئین میں چیزیں مبہم تھیں جو جن کی صحیح طریقے سے نہیں سمجھ میں آ رہی تھی وہ اس پارلیمان کا کام تھا کہ اس کے اندر مزید امینڈمنٹس کرتے وہ ترامیم کی جاتی جس سے چیزوں کی اور وضاحت ہوتی تو بار بار چیف جسٹس صاحب کا دروازہ نہ کھٹکھٹانا پڑتا کیونکہ پھر وہ ڈیڈی بن جاتے ہیں اور پھر وہ جو کہتے ہیں وہ سب کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ ان کو صرف اختیار دیا گیا ہے تشریح کرنے کا وہ تو تبدیل بھی کرنے بیٹھے ہیں لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ منوان کسی بھی ادارے کا یا باہر کی کسی چیز کا کوئی قصور نہیں سارے کا سارا قصور اور ذمہ داری اس ایوان اور اس کے ارکان کی ہے جو آج یہ نوبت آئی ہے اور مجھے خوشی ہے کہ کچھ ممبران نے یہ تسلیم بھی کیا ہے کہ ہم نے وقت پہ فیصلے نہیں کیے اور جب جب کیے تب تب اس دور کی حکومتوں کے شاید اپنے ذاتی مفادات کی خاطر کیے گئے تو آج اگر اس طرح سے پھر ایک ٹرم یوز کرتے ہیں یہاں پہ لاڈلا اور لاڈلی مجھے بڑا اعتراض ہے اس بات پہ کیونکہ ملک سے زیادہ لاڈلا اور عوام سے زیادہ لاڈلی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے اور یہ بھول گئے ایک دوسرے کو لاڈلا لاڈی کہنے میں
मैं जनाब स्पीकर कल यहाँ पे जो जॉइंट सेशन में हुआ वो आए माशाल्लाह आतना तो सिर नाल वेंदियां उनांदियां भी कोई नहीं गईयां वो जिस तरह हल्लड़बाजी उन्होंने की है और जिस तरह रोना रोया है उनके अपोजिशन लीडर ऑफ अपोजिशन ने यहाँ पे खड़े होके जो वो बातें कर रहे थे कि ये हो गया वो हो गया खवातीन के बारे में बड़ी उन्होंने बात की। एक ही खातून है बुशरा बीबी, कोई और खातून नहीं है। वो तीन मुलाजमों के साथ घर अकेली थी, एक तो अकेली थी वो भी तीन मुलाजिम भी थे, ये समझ नहीं आई मुझे। तीन मुलाजमों के साथ घर अकेली थी बेचारी बुशरा बीबी, तो बेचारी वजिया की बेटी भी घर अकेली थी जो शादीशुदा भी नहीं है, बेचारी नुसरत पठान भी थी। हम तो अल्लाह माफ करे हम क्यों अपने आप को बेचारा भी कहें। मैं भी हूं जिनके घरों के रात को दो दो बजे दरवाजे तोड़े गए। मरियम के साथ क्या किया उसके बाद आ कराची मस्जिद नबवी में आपके लोगों ने, मतलब मैं हमारे पास तो इतनी मिसाल है खवातीन के बारे में देने की। मरियम नवाज के बारे में आप खड़े होकर तकरीर में लीडर साहब क्या फरमा रहे हैं, मानी खेस जुमले कस रहे हैं उसके हस्बैंड का नाम लेके, और बुशरा बीबी ऊपर से उतरी हुई है। आपको ख्याल आ रहा है कि पुलिस ने ये कर दिया वो कर दिया, तो आपके अपने एमएनएस ने किया, लॉजिस में आके दरवाजे तोड़े गए, जहां जहां हमारे घर थे उनके दरवाजे तोड़े गए। आपने अपने वर्करों को उकसाया और उनको कहा इनको और बच्चे बच्चों की बात करते हैं, कहते हैं कि तुम लोगों के बच्चों से कोई शादियां नहीं करेगा। शादियां तो हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे चार पांच है मैंने इसके बच्चों की बड़ी धूमधाम से हुई हैं। ये इस लेवल पे आके बात करते हैं, ये किस मुंह से बात करते हैं। फिर कहते हैं धरती माँ होती है, रियासत माँ के जैसी होती है, पूरा जुमला नहीं करते। बाप के जैसा बाजवा होता है वो भूल जाते हैं उस वक्त, कहते मैंने नहीं कहा, ये वो कहते हैं के बाजवा साहब कौम के बाप हैं, वालिद हैं, और उन्हीं बाजवा साहब वालिद साहब के साथ इन्होंने वो सलूक किया उससे भी बुरा जो रिटायरमेंट के बाद नाफरमान औलाद भी बाप के साथ नहीं करती। और ये वो नाफरमान ना हलफ औलाद निकली जो कहती है कि जनरल बाजवा ने अपने हलफ से गद्दारी की, वो भूल गए कि वो जब 2013 में बंदे इकट्ठे कर रहे थे, बिलखसूस 2018 के इलेक्शंस में जब हुआ सारा कुछ, वो हलफ से गद्दारी नहीं थी, वही आपको सबसे अच्छे आर्मी चीफ लगते थे, उन बेचारों ने क्या कसूर आपके साथ कर दिया नेकी करके। फिर उसके बाद आपने उनको एक्सटेंशन दी, फिर आपने उनको कौम का बाप बनाया, आपको नहीं साढ़े चार साल में नजर आया कि वो अपने हलफ से गद्दारी कर रहे हैं, क्योंकि वो आपको सपोर्ट कर रहे थे, आपकी हाँ में हाँ मिला रहे थे, आपके लिए सारी जिस तरह आपने फरमाया है आप ये सब कुछ उन्होंने फरमाया, मेरा एक लफ्ज भी नहीं है इसमें, मैं सिर्फ दोहरा रही हूं। तो वो सब मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थूथू, और अब जिस तरह आपने फौज को बदनाम कर दिया उनके साथ भी वैसे ठीक ही हुआ, क्योंकि जिस बेदर्दी से इस मुल्क के साथ खेला जा रहा है जनाब स्पीकर, और ये आप जरा अंदाजा लगा लें इस ऐवान की हसासियत का, इनकी संजीदगी का, कि पूरा ऐवान खाली पड़ा है और बड़े इंपॉर्टेंट बातें हो रही हैं यहाँ पे, अमेंडमेंट्स जो एक कमरे में भी होंगी और पेपर यहाँ पे आ जाएगा आपके सामने, और वो तालियां शालियां डेस्क चेस्ट बजा के वो पास भी हो जाएगा। मसला ये है स्पीकर साहब कि लोटों की बात इन्होंने की है, हम अभी भी सुनते हैं। ये आज भी एक मुअज्जज मेंबर फरमा रहे थे, कल भी लोटे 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 लोटों की आवाज़ आ रही थी। मैंने इनसे पूछना है कि परवेज इलाही को हार पहनाते वक्त कहा था कि वेलकम लोटा साहब आप आ रहे हैं, शेख वकास को इसी तरह अभी पिछले दिनों जो ज्वाइन किया उसको भी कहा है बहुत बड़े लोटे खुश आमदेद, जमशेद दस्ती भी फिर वो कितना बड़ा लोटा होगा। ये जो पीटीआई में आ रहे हैं ड्राई क्लीनिंग मशीन से निकल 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 के, ये वो
भट्टी है जिसमें वो प्लास्टिक पिघल जाता है, लोटे की शेप तब्दील हो जाती है, वो गुलदान बन के बाहर निकल आता है, उसके अंदर फूल भी लगे होते हैं। नहीं, वो लोटे की शक्ल चेंज हो जाती है, वो रिसाइकल होते हैं, वो गुलदान बनते हैं, उसमें से फूल निकल रहे होते हैं, और वो इनकी जमात में सारे फूल आ जाते हैं, ये गुलदस्ता बन जाता है। और ये जो गुलदस्ता है, वो जो लीडर साहब हैं, जो माशाल्लाह, मैं इस वक्त खड़े होके मैं पूरी पाकिस्तान तरीके इंसाफ को चैलेंज करती हूं कि वो अपने लीडर की कही हुई एक बात सच साबित कर दें, सिर्फ एक, लंबी चौड़ी नहीं, सिर्फ एक बात जनाब स्पीकर वो साबित कर दें। और दूसरी बात ये है कि ये कहते हैं ना, आज भी फरमा रहे थे कि खान साहब ने ये किया, आपने इधर से भी यही होता है, आपने यूं कर दिया, मसला यही है ना कि आपने यूं किया और आपने यूं किया। मैं कहती हूं खान साहब की सारी बातें ठीक, मिसाल के तौर पे वो जो कहते हैं, इल्जाम लगाते हैं लोगों पे, बाकी लोगों पे, एक मिनट के लिए मान लें कि वो दुरुस्त, लेकिन आपने जो किया वो भी साथ मारें, तो फिर आप ये बताएं कि आप में और बाकियों में फर्क क्या रह गया? आप फिर हुसैनियत के झंडे पकड़ के क्यों चल रहे हैं? आप दीन को बीच में क्यों लेके आ जाते हैं? दीन इतनी कमजोर चीज नहीं होती कि उसको खतरा हो किसी से। जब भी कोई लीडर किसी जब दीन की बात करते हैं ना, तो खतरा उनको खुद होता है, वो अपने आप को बचाने के लिए दीन की बात करते हैं। रियासत मदीना का तो लफ्ज भी इनके मुंह से अच्छा नहीं लगता, मेरा ख्याल है तो इनको लिखना भी नहीं आता होगा कि रियासत मदीना लिखते है कैसे हैं। ये पता नहीं किस मुंह से बोलते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो जबान कप कप आती है, तलफ्फुज़ दुरुस्त नहीं है इनका। मैं मजीद जातियात में नहीं जाना चाहती, लेकिन एक लीडर है ना, तो लीडर पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, लीडर के बारे में इतनी बात तो की जा सकती है ना। जब लीडर खुद खड़े होकर जलसों में लोगों की माओ बहनों की बात करता है, उसके बारे में बात नहीं की जा सकती? ये किस किस्म का लीडर है जो सुबह को बात और करता है, शाम को बात और करता है? मैं फिर कह रही हूं कि सारी बातें ठीक, आपने क्या किया, तो फिर आपको और इसमें फर्क आप में क्या रह गया? आप बात आज कर रहे हैं जिस तरह से अदलिया की बात करते हैं, जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, मैं तो बाकी बातें तो छोड़ देना, भी जलसों में खड़े होकर जो जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जो वो लफ्ज इस्तेमाल करें, मैं यहां नहीं बोल सकती कि मुझे पता है आपने एक्सपंज कर देने, मैं नहीं बोलूंगी, लेकिन आपको पता है कि मैं क्या बोल रही हूं। वो जिस तरह बात करें, फिर उकसाते हैं लोगों को, उकसाते हैं, और फिर उकसाने के बाद फिर मासूम बन जाते हैं, फिर कहते हैं मैं अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता, काला कपड़ा पहन के जाऊंगा अदालत में क्योंकि डरता हूं, मैं अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता, मैंने जान अल्लाह को देनी है, सबूत भी अल्लाह को ही देने हैं। लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? इतना डरते हैं तो फिर घर से निकलते क्यों हैं? पीछे बाराती आगे बैंड बाजा, आए दूल्हे राजा। ये हर बयानिया, हर इल्जाम, सब कुछ गलत। मैंने अभी लोटों की बात की डिप्टी स्पीकर साहब, तो वही तो बात है ना कि वो उधर गुलदान बन जाते हैं, इधर वो तो वेलकम करने का, जैसे मैंने बताया है, तो हर चीज के बारे में मैं वो क्या उस शख्स के लिए यही कह सकती हूँ कि ये जनाबे शेख का फलसफा है अजीब सारे जहान से, जो वहां पियो तो हलाल है, जो यहां पियो तो हराम है। ये रियासत मदीना के अलम्बरदार ने हलाल और हराम की तमीज सिखाई है, जो अखलाकियात का दर्स देते हैं और वो कहते हैं कि इस्लाम में अखलाकियात बड़ी बुनियादी चीज है, वो खुद सबसे बड़ा बद अखलाक इंसान है जिसको बात करने की तमीज नहीं है। उन्होंने अपने वर्क मुझे, मैं तैयार हूं जहनी तौर पे कि अब फिर जब ये स्पीच बाय जानी है तो नीचे जो एक गालियों का सिलसिला शुरू होना है पीटीआई की तरफ से, वो भी एक काबिले दीदी चीजें होनी है,
क्योंकि हम तो 11 माह से ये बर्दाश्त कर रहे हैं और फिर इन्हें वो औरत याद आ जाती है। मेरी बिचारी बुशरा बीबी घर में अकेली थी 3 मुलाजमों के साथ, वो बेचारी थी। और मैं जनाब स्पीकर, ये जो कहते हैं अखलाकियात, कौन सा अच्छा दर्स इन्होंने अपने वर्करों को दिया है? पुलिस के आगे आके कहते हैं इनसे लड़ो, इनको मारो। और फौज का तो मैं समझती हूँ इलाज भी यही है, जो कहते हैं अब आपको फलां जगह से कॉल आए तो आपने धमकी आगे से देनी है इनको कि हम आपके साथ ये करेंगे। ये इस तरह की बातें करते हैं। फिर ये कहते हैं कि मैं अपने टाइगर्स को ये कह रहा हूं। मैं टाइगर्स से पूछती हूँ, अवाम बाशऊर है, अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत भी दी है, हौसला भी दिया है, शऊर भी दिया है, ये कभी पूछें तो सही इमरान खान से कि 4.5 साल में आपको कितने यूथ के लोन मिल गए सिवाय उस्मान डार के हलके के लोगों के। फिर जो बेनजीर इनकम सपोर्ट के साथ भोंडा मजाक किया गया, कितने लोगों को वो कर्जे और कितनी खवातीन को मिल गए। बाकी लंबे चौड़े प्रोजेक्ट्स में मैं तो जा ही नहीं रही, और तौबा तौबा तौबा, मैं रियल स्टेट्स का नाम नहीं लूंगी, बिल्कुल भी नहीं लूंगी। अनटचेबल्स हैं वहां पे, नैप का जिक्र करने ही बेकार है, क्योंकि मैंने कहा ना हलाल और हराम की जो तमीज है, और जैसे लोटों की बात है, तो नैप ज्यादा अगर आपकी अपनी कैबिनेट हो तो आप, मैं तो इस इंसान के कॉन्फिडेंस की दाद देना चाहूंगी। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा इंसान नहीं देखा जो इतने कॉन्फिडेंस के साथ इतने झूठ बोलता हो, जिसकी बॉडी लैंग्वेज कमाल की हो कि बंदा अप्रिशिएट करने पे मजबूर हो जाए, खुद भी लगे कि ये सच कह रहा है, और इस जितना मजलूम इंसान कोई नहीं। बात जनाब स्पीकर, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें अमेंडमेंट्स लानी चाहिए, मैंने पहले ही अर्ज की हमारा अपना कसूर है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो एक कमरे में अभी अमेंडमेंट्स तैयार हुई होंगी और चंद लोगों को ही पता है और अभी हाउस पे आ जानी है और यहाँ से पास भी हो जाएंगी, अल्लाह करे कि वो अच्छी हों, अल्लाह करे कि ये माजी की गलतियों से सबक सीख के बनाई गई हों, अल्लाह करे कि जो ऐवान की बाला दस्ती इस ऐवान ने खुद मजरू की है वो वापस इख्तियारात ये लाने में कामयाब हो जाए, और अल्लाह करे कि इस मुल्क का, इस अवाम का भला हो। मैं इलेक्शन कराने में, इलेक्शन कौन नहीं करा रहा, कौन करा रहा है, उस लंबी बहस में तो जा ही नहीं रही, किसका फ़ायदा है किस नुकसान का उसमें भी नहीं जा रही। मैं सिर्फ एक बात करना चाहती हूँ, बल्कि इल्तमास करना चाहती हूँ कि मुल्क का सोचें, अवाम का सोचें, क्योंकि मुल्क है तो आप हैं, अवाम है तो आप हैं, वरना आपका कोई वजूद नहीं है। ये झगड़े आप लोग कल पे उठा रखें और इतनी लचक ज़रूर रखें रवैयों में। अगर एक इंसान ऐसे कर रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि आप उससे बालातर होने के लिए उससे ज़्यादा ऊपर चले जाएं, फिर आप में और उसमें कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। जो आज अवाम के हालात हैं, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है जनाब स्पीकर, बिल्कुल भी, और वैसे मेरे पास अब अल्फाज भी नहीं हैं। और फिर से यही उम्मीद करूँगी और अपनी बात ख़त्म करूँगी, ये खूब क्या है, ये जिश्त क्या है, जहाँ की असली सरिश्त क्या है, ये खूब क्या है, ये जिश्त क्या है, जहाँ की असली सरिश्त क्या है। बड़ा मज़ा हो तमाम चेहरे अगर कोई बेनकाब कर दे, और वो कोई नहीं मिल रहा हमें, वो जो कोई है ना इन्वर्टेड कॉमास में, वो नहीं मिल रहा। बहुत शुक्रिया।